डीजे नरेश टाइगर खाना का एसके डीजे नरेश आइएगा ये हरी गुर्जर की आवाज में एक बार फिर से दबंग रोल लेके आए हैं कि हमारे नरेश भैया खाना के वाले और हमारे गाने को लिख रहे हैं हमारे फूल सिंह मावई और हमारे ब्रह्म बाथरोटा। कैसे विनोद टाइगर जी कैसे ये हमारे शेरा भैया हैं और इनसे एक पैरवानी कैसे बता रही। अरे प्यारा को मता तोड़े ओ छोरा तेरी हाल लवरा मर जागी। कौशल भैया कैसे प्यारा को मता तोड़े ओ छोरा तेरी हाल लवरा मर जागी। तेरे बिन ना पियो ओ छोरा तेरी हाल लवर मर जागी। प्यारा को मता तोड़े ओ छोरा तेरी हाल लवर मर जागी। क्या बात है ब्रह्मा तोड़ा आए क्या गाना लिखा है छोरे। कैसे दौरी दौरी बरा पी पीरे पीरे लड़ुआ ब्रह्म भैया कैसे दौरी दौरी बरा पी पीरे पीरे लड़ुआ। और क्या बता रही पातीराम भैया अंजलि भाभी क्या तेरे बिना ना खाए ये क्या तेरे बिना ना खाए ओ छोरा तेरी हाल लवर मर जागी। प्यारा को मता तोड़े ओ छोरा तेरी हाल लवर मर जागी। उनकी ग्रुप का झटके सुनने के लिए बनकी ग्रुप की सौजन से और ऐसे ज्यादा ग्रुप की सौजन से। और कैसे वाला पहटा वाला रजाई नरेश भागना कैसे वाला पहटा वाला रजाई।
में एक बार फिर से दबंग रोल लेके आए हैं कि हमारे नरेश भैया खाना के वाले और हमारे गाने को लिख रहे हैं हमारे फूल सिंह मावई और हमारे ब्रह्म बासरोटा। कैसे विनोद टाइगर जी कैसे? ये हमारे शेरा भैया हैं और इनसे एक पैरवानी कैसे बता रही।